बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कुकिंग टाइम विद शाहज़ैब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की हमारी रेसिपी है आलू चिकन के कबाब, जिसके लिए हमें चाहिए बॉयल्ड आलू, बॉयल्ड चिकन, हरा धनिया, हरी मिर्च, काली मिर्च का पाउडर, नमक, कुटी हुई लाल मिर्च और एक अंडा। चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। सबसे पहले एक बाउल कमेंट्स करें, शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपको मिलती रहे। इसी के साथ आपसे चाहूँगा इजाज़त। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।